भाईजान भाईजान हाँ। बाहर बहुत गर्मी है, ठंडा पानी नहीं मिला, प्लीज जुगाड़ करो ना पानी का, ठंडे भाई पानी का। ठंडा पानी का जुगाड़ कर रहा हूँ। ये चेक करो, पावर की मिनी रेफ्रिजरेटर आपको दूंगा, जो आप अपनी गाड़ी में भी यूज करेंगे, पिकनिक में भी यूज करेंगे और घर में भी यूज करेंगे, फ्रिज और ठंडा बहुत पानी ऑल द टाइम अवेलेबल होगा। बहुत महंगा होगा यार। भाई ये 60-70 रियाल वाली नहीं, 29 रियाल में दूंगा 29 रियल भाई, बस। 29 रियाल में दूंगा, 1 साल की वारंटी भी दूंगा। इसके अलावा सारी हाउस होल्ड आइटम में ये चेक करें, सेल लग चुकी है 50% की। जल्दी से स्काई गैजेट की ब्रांचेस विजिट कर लो, बाद में पछताओगे।